नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। मैं हूं शेफ गिरीश दुबे और आज की रेसिपी शेयर करेंगे आप लोगों के साथ में। उससे पहले कि आप लोगों ने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। जब भी हम वीडियो डालेंगे तो आप लोगों को अपडेट मिल जाएगा। और आज की रेसिपी शेयर करेंगे आप लोगों के साथ में। मैं फिश पहाड़ी टिक्का की हम बनाएंगे। फिश पहाड़ी टिक्का और बहुत ही गजब की। और ये देखिए फिश लिया, इस तरीके के पीस काट लेना है फिश के और 6 से 8 पीस बनाएंगे एक पोर्शन में। बहुत टेस्टी लगता है। मिंट भेस में बनाएंगे इसके लिए हम फिश पहाड़ी टिक्का। और इसकी आप लोगों जो हमने मसाला बनाया उसकी लिंक मिल जाएगी, जाके चेक कर लेना। मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। और ये जिंजर गार्लिक पेस्ट डाला कुछ दिन टाइम पहले। इसको अगर इस तरीके से मिक्स करके रखा जाए तो टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो जिंजर गार्लिक पेस्ट डाला हमने 1 टीस्पून। इसको हमने मिक्स कर दिया। इसमें थोड़ा लेमन जूस और नमक और जिंजर गार्लिक पेस्ट, लेमन जूस थोड़ा सा डाला और इसको ये देखिए ये हो गया। ये 1.5 घंटे के बाद में इसमें हमने ये मिंट जो हरा मसाला है पहाड़ी का ये डाला। इसकी आप लोगों लिंक मिल जाएगी, जाके चेक कर लेना। ये मसाले की हमने रेसिपी डाली है और ये मसाला जो कि हमने बनाया है तो इसकी लिंक आप लोगों को दे दूंगा, जाके चेक कर लेना। और थोड़ा सा इसमें हमने पुदीना डाला और धनिया। ये देखिए ये हमारा रेडी। इस तरीके से हम इसको रेडी कर लेंगे। मिक्स कर दिया पूरा हमने फिश और इसको हम सरिया में लगा लेते हैं। और ये फिश पहाड़ी टिक्का बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसको माइक्रो ओवन में सेक सकते हैं और ओटीजी में सेक सकते हैं। और आपके पास अगर बाटी ओवन है तो उसमें सेक सकते हैं। अगर कुछ नहीं है तो आप इसको नॉन स्टिक में भी सेक सकते हैं। फिश पहाड़ी टिक्का। और इस तरीके से आपको इसकी लिंक दे दूंगा, जो हमने कि इसका मसाला बनाया है पहाड़ी टिक्का का, इसकी लिंक मिल जाएगी, जाके चेक कर लेना। तंदूर के अंदर डाल देते हैं। ये देखिए हम तंदूर में लगाया इसको और बस 7 से 8 मिनट में पक जाता है। फिश बहुत जल्दी पकता है। आप लोग माइक्रो ओवन में, ओटीजी में, तवे पे। और ये हमारा देखिए रेडी। इस तरीके से आप लोग सेक सकते हैं। देखिए सीख गया। और थोड़ा सा भी इसमें हमने बटर डाला। वाह, ये देखना भी मज़ा आएगा। ये देखिए 7 से 8 मिनट लगते सीखने में और ये रेडी। और ये हमने प्लेटिंग करके रखी। इस तरीके से हम सर्व करेंगे और ये हमारा फिश पहाड़ी टिक्का रेडी। इस तरीके से आप लोग बना सकते हैं। तो हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। और आप लोगों को लिंक मिल जाएगी शेव भाजी की 5 प्रकार की ग्रेवी, येलो ग्रेवी, चॉप मसाला। तो जाकर चेक कर लेना। और हमारे दूसरे चैनल की लिंक दे दूँगा समर्थ वाले की, जाकर चेक कर लेना। उस पर भी काफ़ी वीडियो अपलोड किए हैं। और शेफ दुबे किचन टिप्स वाला चेक कर लेना। टिप्स के वीडियो अच्छे अच्छे उस पर डालता हूँ मैं, तो आप लोगों को मिल जाएंगे, जाके चेक कर लीजिएगा। और आप लोगों की शेव भाजी 5 प्रकार की ग्रेवी, येलो ग्रेवी, चॉप मसाला, पंजाबी ग्रेवी, पंजाबी मखनी ग्रेवी। और इसमें हमने बेसन की बर्फ़ी डाली समर्थ वाले चैनल पे, उसकी लिंक दे दूँगा, चेक कर लेना। पंजाबी ग्रेवी ज़रूर देखना, बहुत गजब की रेसिपी है पंजाबी ग्रेवी की, तो जाकर चेक कर लीजिएगा। थैंक यू, धन्यवाद। इस तरीके से आप लोग फिश पहाड़ी टिक्का बना सकते हैं।